Good morning, students. Today we will discuss the poem The Voice of the Rain. And the poet is Walt Whitman. इस पोएम में वॉल्ट विटमैन ने वाटर साइकिल को समझाने की कोशिश की है कि कैसे बादल बनते हैं, कैसे बारिश आती है और वापस दोबारा से बारिश से पानी वापस जमीन पे आ जाता है। और इस पोएम में उन्होंने रेन को पर्सोनिफाई किया, यानी कि पर्सोनिफिकेशन है पोएम में। पर्सोनिफिकेशन क्या होता है? पर्सोनिफिकेशन ये होता है किसी नॉन लिविंग थिंग को ह्यूमन बीइंग की क्वालिटी दे देना। अब देखो, वॉइस ऑफ द रेन, वॉइस का मतलब आवाज, और वॉइस केवल किसकी होती है? सिर्फ आदमियों की होती है, ह्यूमन बीइंग्स की होती है। तो ह्यूमंस की क्वालिटी किसको दी है इस पोएम में? रेन को। इसलिए रेन को पर्सोनिफाई किया गया है इस पोएम में। ये पर्सोनिफिकेशन है रेन की। एंड द पोएट इज वॉल्ट विटमैन। And who art thou? Said I to the soft falling shore, which, strange to tell, gave me an answer as here translated. And who का मतलब कौन? आर्ट, आर्ट किसके लिए यूज किया गया? ये बहुत पुराना वर्ड है। आर्ट किसके लिए यूज किया है? आर के लिए। पहले आर के लिए पोएम में आर्ट आता था। दो का मतलब यू, ये यू के लिए है। एंड हु आर यू? भाई आप कौन हो? सेड आई, मैंने पूछा। अब यहाँ पे आई क्या है बेटा? पोएट। तो आई किसके लिए यूज किया है? पोएट के लिए। टू द सॉफ्ट फॉलिंग शोर, सॉफ्ट फॉलिंग शोर यानी कि बारिश, ये दिखा रखी है। विच, स्ट्रेंज टू टेल, जो बहुत ही अजीब है बताने में। गेव मी एन आंसर, यानी कि बारिश ने मुझे आंसर दिया, उत्तर दिया। एज हियर ट्रांसलेटेड, ट्रांसलेटेड होता है किसी बात को अपनी भाषा में समझा देना। जो कि बारिश ने जो भी कहा, पोएट आगे इस पैराग्राफ में, अगले नेक्स्ट पैराग्राफ में उसे समझा रहे हैं। I am the poem of earth, said the voice of the rain. Eternal, I rise, impalpable, out of the land and the bottomless sea. पोएम कहते हैं। अब यहाँ पे आई कौन है? लास्ट पैराग्राफ में आई कौन था? पोएट। यहाँ पे आई कौन है बेटा? रेन। एंड आई एम द पोएम ऑफ द अर्थ, भाई मैं धरती की कविता हूँ। कौन कह रहा है ये? रेन कह रही है। सेड द वॉइस ऑफ द रेन, इटरनल आई राइज, और हमें हमेशा उठती रहती हूँ। आई राइज, राइज का मतलब ऊपर उठना। इम्पॉल्पेबल, बिना नजर आए। इम्पॉल्पेबल होता है अदृश्य, जो दिखाई ना दे। आउट ऑफ द लैंड, जमीन में से, क्योंकि बारिश से जब बादल बनते हैं दिखते थोड़ी है जमीन में से उठते हुए, नहीं दिखते हैं वो। एंड द बॉटमलेस सी, और जो अथाह समुद्र है वहां से जब मैं उठता हूँ ऊपर, अपवर्ड टू हेवन, स्वर्ग की ओर, वहन जहां पर वेगली फॉर्म, वेग होता है अस्पष्ट, जो स्पष्ट ना हो, अस्पष्ट, वेगली फॉर्म्ड। और वहां पे मैं अस्पष्ट सा, बादल जो है उनकी कोई शेप नहीं होते, कोई कैसा ही होता है, कोई कैसा ही होता है। वेगली फॉर्म्ड, अस्पष्ट से बन जाते हैं। ऑल टुगेदर चेंज, बिल्कुल बदल जाता है। अब यहाँ पे देखो पानी है, यहाँ पे बादल है, ये बिल्कुल एक जैसे नहीं है, बिल्कुल अलग अलग हैं, बिल्कुल चेंज हो जाते हैं बादलों पर जाके। एंड येट द सेम, लेकिन मैं फिर भी वही रहता हूँ। ये भी पानी है, ये भी पानी है। अब देखो वाटर साइकिल कैसे स्टार्ट होती है। जो समुद्र में पानी है वो सूर्य की रोशनी के कारण गर्म होता है और ऊपर उठता है भाप बनकर। दिखता नहीं है, ये भाप बन के उठता है। ऐसे ही जो जमीन पे पानी पड़ा है वो भी भाप बन के ऊपर उठता है। और ऐसे ही पेड़ जो है, ट्रांसपिरेशन से जो ठंडक होती है पेड़ों के आसपास, वो क्या होती है? पानी की होती है। उसमें से भी पानी ऊपर जाता है, और ये सारा पानी ऊपर जाके, मतलब जमीन का पानी, जैसे ग्राउंड वाटर कैसे पेड़ लेंगे उसे, पेड़ जो है पत्तों के रूप में पत्तों से पानी छोड़ेंगे, जो सारा पानी समुद्र का भी, नदियों का भी, जो हम अपने फर्श पे डाल देते हैं और थोड़ी देर बाद देखते हैं फर्श सूखा हुआ है, कपड़े सूख जाते हैं, वो पानी कहाँ जाता है? हवा में। और हवा से वो पानी कहाँ जाता है बेटा? ऊपर। सारा पानी ये ऊपर इकट्ठा होके क्या बन जाता है? ये बादल बन जाते हैं। और बादल में पानी होता है, जहां भी उनको मौका मिलता है, जब पानी बहुत ज्यादा होता है तो वो बारिश के रूप में दोबारा से कहाँ आ जाता है? नीचे। और बारिश जब आती है तो नदियों से वो पानी दोबारा से कहाँ आ जाता है? समुद्र में। तो ये एक पूरा वाटर साइकिल हो जाता है, इसको हम वाटर साइकिल कहते हैं। और कवि ने यही बता रखा है कि भाई मैं समुद्र से, या जो है नदियों से, या ग्राउंड से पानी ऊपर जाता है, जहां पे मेरी शेप चेंज हो जाती है और दोबारा से, लेकिन मैं रहता वही हूँ।
एंड द नेक्स्ट पैराग्राफ इज आई डिसेंड टू लेव द ड्रॉट्स। अब बादल बन गए जो बिल्कुल अलग हैं लेकिन सेम ही है, फिर वो बादल क्या करते हैं, डिसेंड होता है नीचे आना, आई डिसेंड। और आई कौन है यहाँ पर, रेन। आई किसके लिए यूज आया है, रेन। एक नंबर का क्वेश्चन यही आ जाता है कि इस पैराग्राफ में आई किसके लिए यूज किया गया है। एंड आई डिसेंड टू लेव द ड्रॉट्स। ड्रॉट्स होते हैं रेगिस्तान जहां पर सूखा पड़ा होता है। एटमेस कण जो होते हैं, डस्ट लेयर, डस्ट होती है हमारी धूल, ऑफ द ग्लोब। ग्लोब किसके लिए यूज किया गया है, पूरी पृथ्वी के लिए। पूरी पृथ्वी पर जब बारिश आती है तो वो जो उस पे धूल चढ़ी हुई होती है, वो जैसे बारिश आती है तो सब कुछ साफ हो जाता है। रेगिस्तानों में पानी आता तो उनकी तृप्ति होती है। एंड मतलब सब चीजों को ये धो देती है बारिश। लेव का मतलब वॉश कर देना। एंड ऑल दैट इन देम, और सभी कुछ जो उसमें है, किसमें, पृथ्वी में जो कुछ है। विदाउट मी, मेरे बिना। यहाँ पे मी किसके लिए है, रेन के लिए। रेन कहते हैं भाई मेरे बिना सब कुछ। वर सीड्स ओनली, केवल बीज ही होते। लेटेंट जो सुप्त पड़े रहते, लेटेंट होता है सुप्त जिसमें कोई हलचल ना हो। अनबोर्न बिना पैदा हुए, क्योंकि जब तक बारिश नहीं आती है जो जमीन में जितने भी बीज हैं वो बीज ही बने रहते हैं, वो पैदा नहीं होते हैं। लेकिन जैसे ही बारिश आती है, अब देखो जैसे ये पौधा उग गया, ऐसे ही जमीन पर हम भी अपने घरों के आसपास देखते हैं बारिश के बाद, जैसे नीम का पेड़ है, शीशम के है, बहुत सारे पेड़ उगना शुरू हो जाते हैं बारिश के कारण। तो बारिश यही कहती है भाई मैं हर चीज को धो देती हूँ और जो हर चीज को नया जीवन देती हूँ। And the next paragraph is, and forever by day and night I give back life to my own origin and make pure and beautify it. And forever, रेन कहते हैं और कभी तक, हमेशा जो है, by day and night, दिन और रात, I give back life, मैं जीवन वापस देती हूँ, to my own origin। origin का मतलब जहां से मैं पैदा हुई, और बारिश कहाँ से पैदा हुई है, इस पृथ्वी से पैदा हुई है, तो वो वापस इस पृथ्वी को जीवन देती है। एंड मेक प्योर एंड ब्यूटिफाई इट, और इसे शुद्ध बनाती हूँ और इसे सुंदर बनाती हूँ, क्योंकि बारिश के बाद पृथ्वी बहुत ज्यादा सुंदर हो जाती है, हर जगह ग्रीनरी ही ग्रीनरी होती है। For song issuing from its birthplace, after fulfillment, wandering, wrecked or unwrecked, duly with love returns। अब यहाँ पे जो है रेन कहती है फॉर सॉन्ग, भाई जो गीत होते हैं, इशूइंग फ्रॉम इट्स बर्थ प्लेस, वो जहां से पैदा होते हैं। बर्थ प्लेस का मतलब हमारा जन्म स्थान, जहां से वो जन्म लेते हैं। गीत कौन, गीत। इशूइंग फ्रॉम इट्स बर्थ प्लेस, अपने जन्म स्थान से लेके, आफ्टर फुलफिलमेंट, जब गीत पूरा हो जाता है, यानी कि वो प्रसिद्धि पा लेता है, वॉन्डरिंग, घूमते हुए, रैक्ड और अनरैक्ड, चाहे उस गीत को पहचान मिले, रैक्ड का मतलब होता है पहचान, चाहे उसे पहचान मिले या अनरैक्ट, पहचान ना मिले, ड्यूली विद लव रिटर्न्स, वो प्यार के साथ जो कुछ उसने पाया है उसे वापस वहीं पे आ जाता है जहां से वो गया था। जैसे रेन जो है पृथ्वी से उगती है, ऊपर जाती है, बादल बनते हैं, ऊपर बारिश से दोबारा से कहाँ आ जाती है, पृथ्वी पर। ऐसे ही बारिश जो है जहां से पैदा हुई है वैसे वापस वहीं आ जाती है। तो जिन बच्चों ने ये पोएम पूरी देखी है, समझ में आ गई है, तो बेटा इस पोएम को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। एंड थैंक यू।